कर दिया जाएगा, जो ट्रेन की सुविधा शुरू हो गई है, तो आप यहाँ से अपने घर पर जा सकते हैं। तो सभी लोगों से विनती है कि अपने सभी जान पहचान के लोगों को, आजू बाजू के लोगों को भी बताएं कि यहाँ के घाटपुर में पारसधाम बेलासर में वहाँ पे खाने की और रहने की व्यवस्था की गई है। तो कृपया यहाँ से आप लोग वहाँ पर जाकर रह सकते हैं और आपके खाने की व्यवस्था की गई है, आप वहाँ पे आराम कर सकते हैं। महिलाओं से खास करके विनती की जाती है कि महिलाएं यहाँ पर प्लेटफॉर्म पर न रुककर कृपया करके उस बेलासर में जाइए, वहाँ पे आप ठहरिए, वहाँ पे आप लोगों के लिए खास सुविधा की गई है, वहाँ पे आप खाना खा सकते हैं, रह सकते हैं। ट्रेन चालू होने पे आप लोगों को बता दिया जाएगा, तो आप वहाँ से अपने घर के लिए जा सकते हैं। तो खास सभी यात्रियों से विनती है, सभी यात्रियों से, जो भी यहाँ पे ठहरे हुए यात्री हैं, जो परेशान है, जिन्हें तकलीफ है, जो ग्रुप में है, लोग सभी लोगों से विनती है कि आप लोग यहाँ से पारसधाम मंदिर 5 मिनट में डिस्टेंस पे है, आप पैदल यहाँ से जा सकते हैं, वहाँ पर जाकर आप रह सकते हैं। वहाँ पे आपके लिए खाने की व्यवस्था और रहने की व्यवस्था की गई है। और आप अपने अगर किसी लोगों को तबियत में पेट बुरा है, कुछ प्रॉब्लम है, तो पास में राजावाड़ी हॉस्पिटल है, वो भी आप लोगों को वहाँ से सुविधा मिल जाएगी। कृपया करके आप लोग यहाँ पे पारसधाम इस मंदिर में जाकर रह